लेकिन एयरपोर्ट के रास्ते में ट्रैफिक बहुत होगा। क्या बात है? फिर तो हमें निकल जाना चाहिए। हमको होटल और रमन भाई साहब की तरफ से आपके परिवार की तरफ से कौन है जो गवाही देगा? देखिए मैं जानता हूँ कि आप गवाही देना चाहती हैं पर कोर्ट आपकी गवाही को मंजूर नहीं करेगा। तो फिर क्या करें? कोई ना कोई रास्ता निकालो। हट बाबा सब भी बिगड़ आ गया। लाइट ब्राइट ब्राइट कर रहा है।